अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक्सप्रेस वे इस्लामाबाद पे। और यहाँ कुछ देर पहले बहुत तेज़ बारिश हुई है और मैं इस वक्त गुलबर्ग ग्रीन के सामने खड़ा हूँ। ये सामने गुलबर्ग ग्रीन नज़र आ रही है और ये बरसाती नाला है। इसमें देखें बारिश के बाद बहुत पानी है, बहुत तेज़ बहाव है इस पानी का। ये मैं बहुत बुलंदी पे खड़ा हूँ, इसलिए पूरा पानी आपको नहीं दिखा पा रहा। ये काफ़ी हाइट है और बहुत ही तेज़ बारिश हुई थी रात और सुबह के टाइम। और इस वक्त भी मौसम बहुत खूबसूरत और ठंडा है।